Hello everyone, I hope you all are doing good. This is Vedika and welcome back to my channel. Well, सर्दियाँ आ गई हैं और सर्दियों में सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है बच्चों को जब खांसी ज़ुकाम हो जाता है। उससे बच्चे तो परेशान होते ही हैं और उनकी परेशानी को देख के हम पेरेंट्स खुद भी काफ़ी परेशान रहते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे टिप्स या रेमेडीज़ जिनसे आप अपने बच्चों को हेल्प कर सकते हैं अगर उनको कोल्ड एंड कफ हो जाए। तो वीडियो के एंड तक बने रहें। बट बिफोर वी बिगिन, इफ़ यू आर न्यू हियर or you have not yet subscribed to my channel, then please click on the big red box to subscribe and join in. Also, ring the bell so your phone will yell the next time I put up a new video. Alright, so let's jump into the video. So recently आगव को भी कोल्ड एंड कफ हो गया था right after his birthday, क्योंकि उसी टाइम पे थोड़ी थोड़ी ठंड होना शुरू हो गई थी एंड आई डोंट नो उसने कैसे ही कॉट द कोल्ड एंड कफ। तो उसका कोल्ड एंड कफ थोड़े दिन ही चला, हफ्ते में आई थिंक हमने उसको कंट्रोल कर लिया था। तो मैं आपके साथ वो सारी जो भी रेमेडीज़ मैंने यूज़ करी थी, जो भी टिप्स मैंने यूज़ करी थी, वो सब शेयर करूँगी ताकि अगर आपके बच्चे को भी कोल्ड एंड कफ होता है और वो किसी परेशानी या दिक्कत में है तो आप उसकी भी हेल्प कर सकें। तो सबसे पहली चीज़ जो मैंने करी थी दैट वाज बच्चे को गर्म कपड़े पहनाना। जैसे ही सर्दी का मौसम स्टार्ट होता है एंड जब गर्मी से सर्दी का मौसम आता है तो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस होती हैं वेदर में। तो बच्चों को कई बार हम राइट क्लोथिंग नहीं पहनाते हैं जिससे कि बच्चों को बहुत जल्दी ठंड लग जाती है। तो एक तो जब भी वेदर चेंज होने लगे तब से ही बच्चों को थोड़े वार्म कपड़े पहनाने शुरू कर दें या फिर एटलीस्ट एक लेयर ऐड कर दें उनके कपड़ों में, या फिर एटलीस्ट फुल स्लीव्स की जो कॉटन टी शर्ट्स आती हैं वो पहनानी शुरू कर दें ताकि बच्चे को जल्दी से ठंड ना लगे। एंड अगर बच्चे को सर्दी हो ज़ुकाम हो जाए तब तो उससे बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उसको प्रॉपरली कवर करके वार्म कपड़ों में रखें, क्योंकि बच्चे एक जगह बैठते तो नहीं हैं। बच्चों को खेलना कूदना होता है, इधर उधर भागना दौड़ना है, तो उनको फिर से हवा लग सकती है, ठंड लग सकती है। तो इसलिए उनको प्रॉपर वार्म कपड़े अगर आप पहना के रखेंगे तो उनको काफ़ी, उनकी बॉडी ना जब हीटेड रहेगी, बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा तो काफ़ी जल्दी उनको कोल्ड और कफ में रिलीफ मिलेगा। नाउ दैट डज नॉट मीन कि आप बहुत सारे स्वेटर्स और जैकेट्स बच्चे को पहना दें जबकि बहुत ज़्यादा ठंड ना हो। तो मौसम के अकॉर्डिंगली जितनी ठंड है आप एक एक्स्ट्रा लेयर जो थोड़े वार्म कपड़े की है वो ऐड कर दें ताकि बच्चे को हेल्प हो सके। सो वार्म कपड़ों के साथ ही मेरा दूसरा पॉइंट लिंक्ड है जिसमें कि आपको बच्चों के पैर और बच्चों का सर अच्छे से ढक के रखना है। बच्चों को पैरों में ज़रूर सॉक्स पहनाएं जिससे कि बच्चे के जो पैर हैं वो गर्म रहे और उनको पैरों से ठंड ना लगे। बच्चे यूजुअली दौड़ते हैं, भागते हैं घर में एंड जैसे ही सर्दी का मौसम शुरू होता है तो जो फर्श होता है वो काफ़ी ठंडा हो जाता है, तो उससे बच्चे को काफ़ी ज़्यादा ठंड लग सकती है, उसकी बॉडी में ठंड जा सकती है, चिल्स जा सकते हैं। तो ऐसे में बच्चे को सॉक्स तो ज़रूर ही पहनाएं। एंड फिर अगर थोड़ी ज़्यादा ठंड हो गई है तो आप बच्चे को कैप ज़रूर पहनाएं। कैप पहनने से ना उसके सर पे ठंडी हवा नहीं लगेगी एंड जो बॉडी का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहेगा, तो सर पे भी हवा ना लगने से काफ़ी वार्म रहता है बच्चा और उससे कोल्ड एंड कफ में काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो उसके पैर और सर ज़रूर अच्छे से ढक दें। नाउ आता है हमारा थर्ड पॉइंट जिसमें कि मैं आपको एडवाइस करूँगी कि कोई स्टीमर यूज़ करें जिससे कि बच्चे को स्टीम दे सकें। बच्चों के लिए कभी भी, जैसे हम लोग बड़े लोग होते हैं वो पतीले में गर्म पानी करके स्टीम ले लेते हैं, बच्चे के लिए वो चीज़ कभी भी यूज़ ना करें क्योंकि बच्चे कभी हाथ पैर मार देते हैं, हिल जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा खतरा होता है कि गर्म पानी उनके ऊपर गिर जाए। तो इसलिए हमेशा जो प्रॉपर स्टीमर्स आते हैं उनको यूज़ करें। नाउ अगर बच्चा बहुत छोटा है तो वो तो स्टीमर के ऊपर मुंह रख के कभी भी स्टीम नहीं लेता है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, आप अपने रूम में जिस तरफ बच्चा बैठा है बेड की साइड, उसी तरफ साइड में एक स्टीमर लगा के छोड़ सकते हो जिससे कि धीरे धीरे अपने आप रूम में स्टीम बनती रहेगी। बीच बीच में कोशिश करें कि बच्चे को अपनी गोद में लेकर थोड़े उसके, चाहे वो इतना भी पास से ले ले, स्टीम उसके नाक तक जाए जिससे कि उसकी नाक अच्छे से खुल जाएगी। जो भी क्लॉग्ड होगा ना सारा म्यूकस और ये सब, वो सब फ्लो करने लगेगा अच्छे से, नाक खुल जाएगी, उसे अच्छे से सांस आने लगेगी, उसके जो चेस्ट में कंजेशन होगा उसमें भी काफ़ी रिलीफ मिलेगा। तो स्टीमर यूज़ करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैंने आगव के लिए लास्ट ईयर भी यूज़ किया था, जब वो हुआ था तब भी उसे एक बार कोल्ड कफ हुआ था। आई थिंक बच्चों को हर सीज़न में एक बार तो कोल्ड कफ होता ही है। तो जब पिछली बार हुआ था तब आगव काफ़ी छोटा था, वो स्टीमर में मुंह तो नहीं डाल सकता था ऑब्वियसली,
तो मैं उसके पास रखती थी रूम में स्टीमर लगा के, जिस तरफ वो बैठता था उस तरफ थोड़ी दूर डिस्टेंस पे, सेफ डिस्टेंस पे स्टीमर को रख देती थी और वो चलता रहता था आधा एक घंटा रूम में, जिससे कि रूम में सर्दियों में काफ़ी ड्राइनेस भी हो जाती है, तो रूम में एक मॉइस्चर भी आ जाता है, थोड़ी वार्मथ भी आ जाती है और बच्चे को स्टीम मिलने से उसका जो क्लॉग्ड नोज़ होता है, उसकी चेस्ट में कंजेशन होता है, वो ठीक होने लगता है। इस साल जब आगव को कोल्ड हुआ था तो वो थोड़ा बड़ा हो गया था, वो थोड़ा समझने लगा था, तो वो थोड़ा पास जाकर भी उसने 2-4 बार स्टीम ली, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं, आई थिंक 30 सेकेंड्स और 20 सेकेंड्स के लिए उसने स्टीमर के पास अपना मुंह किया और उससे स्टीम ली। आई थिंक वो भी काफ़ी था। एंड फिर उसके बाद मैंने अगैन अपने रूम में थोड़ी देर के लिए स्टीमर चला के रख दिया। आई थिंक इससे भी काफ़ी लोगों को, काफ़ी बच्चों को हेल्प मिलती है। नेक्स्ट इज़ यूजिंग विक्स वेपोरब, जो कि बच्चों में भी आती है। अगर आपके बच्चे काफ़ी छोटे हैं तो विक्स बेबी रब करके आती है विक्स की, आप वो यूज़ कर सकते हैं बच्चे के लिए, या फिर आप अपने डॉक्टर से बात करेंगे तो और भी काफ़ी ब्रांड्स के बेबी रब्स आते हैं, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। बच्चा स्पेशली जब सोने वाला हो तो उसको अच्छे से उसके गले पे, उसके छाती पे, उसकी बैक पे और उसके पैरों के नीचे, तो जो पैरों के नीचे तलवे होते हैं वहाँ पे आप अच्छे से विक्स लगा सकते हैं। सो न्यू बॉर्न बेबी से 2 इयर्स तक की एज तक आप विक्स बेबी रब यूज़ कर सकते हैं। जो विक्स वेपोरब आता है, जो हम एडल्ट्स भी यूज़ करते हैं, वो आफ्टर 2 इयर्स ऑफ एज यूज़ किया जा सकता है। तो लास्ट ईयर तक मैंने आगव के लिए विक्स बेबी रब ही यूज़ किया था। उसकी जो फ्रेग्रेंस होती है ना, वो काफ़ी माइल्ड होती है एंड यूकलिप्टस फ्लेवर वाला था आई थिंक मेरे पास। वो काफ़ी अच्छा रहता है बच्चे के लिए, बहुत स्ट्रॉन्ग भी नहीं होता है एंड धीरे धीरे जब ओवर द नाइट सोते हुए बच्चा सांस लेता है तो उसे काफ़ी हेल्प मिलता है, रिलीफ मिलता है। एंड इस साल बिकॉज आगव 2 इयर्स का हो चुका था तो मैंने उसके लिए जो हमारा बड़े लोगों वाला विक्स वेपोरब होता है प्रॉपर, वो यूज़ किया था। एंड यहाँ नेक एरिया में, चेस्ट पे, बैक पे और तलवे के नीचे। एंड ट्रस्ट मी, आगव ने ना पहली बार तो उसको थोड़ा अजीब लगा, उसके बाद ना उसने बड़े ही मज़े से लगवा लिया, तो उसे लग रहा था कि मम्मी उसके साथ खेल रही है, तो आराम से लेट के वो मेरे से विक्स वेपोरब रब करवाता था रात को सोने से पहले। एंड आई थिंक उससे ना उसको काफ़ी हेल्प मिली, काफ़ी रिलीफ मिला। नाउ नेक्स्ट पॉइंट में हम बात करेंगे कि बच्चे को खाने पीने में क्या दिया जाए जिससे कि बच्चों को कोल्ड कफ में रिलीफ हो। अब कई लोग ये कहते हैं कि जब खांसी ज़ुकाम हो तो दूध नहीं देना चाहिए, बट ऑनेस्टली जो बच्चे छोटे होते हैं उनको तो दूध ही दिया जाता है, स्पेशली अगर आपके बच्चे 6 मंथ से नीचे हैं जिन्होंने सॉलिड्स लेना स्टार्ट नहीं किया है, तो वो तो दूध पे ही होते हैं बच्चे, तो ऐसे में उनका दूध तो बंद नहीं किया जा सकता। एंड मैंने कभी भी आगव का कोल्ड कफ में दूध बंद नहीं किया है। इस बार भी जब मैं उसको दूध देती थी तो मैंने कभी भी बंद नहीं किया है। इसके लिए कुछ चीज़ें हैं जो आप ऐड कर सकते हैं दूध में, जैसे आप उसको हल्दी डालकर दे सकते हैं दूध में, उससे बच्चे को हेल्प मिल सकती है कोल्ड एंड कफ से। एंड थोड़ा ट्राई करें कि थोड़ा गर्म दूध हो, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा अगर आप उसमें घी डाल दें, देसी घी, तो वो एक तो उसकी पूरा जो गला सूखा सूखा होता है ना, उसमें भी काफ़ी हेल्प करता है, ऐसे तराई हो जाती है बिल्कुल गले की, और बच्चे का सिस्टम भी क्लीन हो जाता है, क्योंकि कोल्ड कफ की वजह से बच्चे कई बार खाना पीना छोड़ देते हैं। तो अगर आप थोड़ा सा घी डाल के देंगे तो उसका जो सिस्टम है वो भी अच्छे से क्लीन हो जाएगा, उसे कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप उसको खजूर वाला दूध दे सकते हैं, अगर ठंड का मौसम ज़्यादा है तो आप दूध में खजूर डाल के वो भी दे सकते हैं। उसके लिए मैंने लास्ट ईयर एक वीडियो बनाया था जिसमें कि मैंने आपको दिखाया था कि मैं कैसे आगव के लिए खजूर वाला दूध बनाती हूँ, तो आई विल पुट अ लिंक अबव, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं टू नो द रेसिपी। उसके बाद इस बार मैंने सबसे ज़्यादा जो किया था आगव के लिए ट्राई, वो था एक तो उसको गर्म पानी पिलाना। मैंने वैसे यूजुअली गर्मियों में तो आगव थोड़ा ठंडा पानी प्रेफर करता था, मिक्स करके हम देते थे, बट जब उसे कोल्ड एंड कफ हो गया तो मैं उसको ट्राई करती थी, जब भी चाहे वो 1 सिप 2 सिप ले, उसे गर्म पानी की देती थी। स्पेशली जब सुबह उठकर वो पीता था तो मैं उसे गर्म पानी की सिप पिलाती थी, 1 2 4 घूंट जितनी भी बच्चा पी ले उसके लिए बहुत अच्छा होता है। गले में जो भी खिचखिच हो रही हो, कंजेशन हो रही हो, उसमें काफ़ी रिलीफ मिलता है। नाउ इसके साथ ही एक और चीज़ जो मैंने ट्राई करी थी और यूज़ करी थी वॉज बेसन की लापसी, या बेसन का जो पतला पतला हलवा सा बनता है ना, आप वो भी बना के दे सकते हैं। बट जो आप बच्चे को कभी भी जब खाना देते हैं, कोई भी एक मील को आप इस बेसन की लापसी के साथ रिप्लेस कर सकते हो। तो उसमें आप
जो बेसन होता है उसको हल्का सा भून कर उसमें फिर काफ़ी सारा दूध, उसमें पानी मत डालो, उसमें सिर्फ दूध डालो, बहुत सारा दूध डाल के फिर उसमें गुड़ की शक्कर या थोड़ा सा गुड़ ऐसी कोई चीज़ डाल के उसको मीठा कर लो एंड देन उसे अच्छे से पकाओ। तो बेसन को भूनने से पहले उसमें घी भी जाएगा, तो इसमें घी, बेसन, दूध, गुड़ या गुड़ की शक्कर जो भी है, ये सब अच्छी चीज़ें जाएंगी। इनसे बच्चे को न्यूट्रिशन भी मिलेगा। एंड जो बेसन की लापसी होती है वो यूजुअली हम लोग अपने घरों में बड़ों को भी देते हैं जब ठंड होती है या सर्दी ज़ुकाम हो जाता है। तो बच्चों के लिए भी ये बहुत हेल्पफुल होता है, थोड़ा मीठा होता है और पतला पतला एकदम बनाएंगे तो बच्चा इजीली उसको ना खा भी लेता है, पी भी लेता है, अवॉइड नहीं करता है। नहीं तो यूजुअली बच्चे सॉलिड्स तो बिल्कुल ही खाना छोड़ देते हैं। अब अगला पॉइंट है कि जब बच्चे को कोल्ड या कफ हो जाए, सर्दी ज़ुकाम हो जाए, तो क्या उसे नहलाना चाहिए या नहीं नहलाना चाहिए। तो बहुत लोग इस बात को कहते हैं कि बच्चे को ठंड लग गई है अब उसे मत नहलाओ, बट मैंने पर्सनली जितने दिन आगव को कोल्ड कफ था मैंने उसको ज़रूर नहलाया। उसको मैं थोड़े गर्म पानी से ही नहलाती थी जिससे कि उसकी पूरी जो बॉडी थी ना वो अच्छे से हीटअप हो जाती थी, वार्म हो जाती थी। वो खूब एंजॉय करता था उस पानी में नहाकर। एंड नहाते वक्त जो आप अच्छे से उसका जो नोज़ क्लीन कर सकते हो ना, वो पूरा दिन में कभी भी नहीं हो पाता है। गर्म पानी से नहलाकर बच्चे की जितनी भी जकड़न होती है, कंजेशन होती है, वो सब निकल जाती है। एंड सारी जो नोज़ी होती है वो अपने आप बह कर बाहर निकलती है। एंड आप अच्छे से बच्चे की नोज़ी को क्लीन कर सकते हैं, बच्चा प्रॉपरली ब्रीथ कर पाता है और इनफैक्ट और ज़्यादा एंजॉय करता है। मुझे तो लगता है सर्दियों में गर्म पानी से नहा के बच्चा काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करता है ना। अब बात आती है कि जब हम हैंकी या कोई टिश्यू को यूज़ करते हैं बच्चे की नोज़ को क्लीन करने के लिए, तो जैसे हम लोग बहुत बार अगर अपनी कोल्ड के टाइम अपनी नोज़ क्लीन करते हैं तो यहाँ पे स्किन पे थोड़े रैशेज़ हो जाते हैं, लाल हो जाती है, रेडनेस हो जाती है और जलन होने लगती है उस एरिया में। तो बच्चों के साथ भी बिल्कुल सेम टू सेम होता है। इनफैक्ट उनकी स्किन तो और भी ज़्यादा सॉफ्ट होती है हमारी स्किन से। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, दिन में 1-2 बार कभी भी थोड़ा गीला हाथ लगा के उसका नोज़ को अच्छे से क्लीन कर दो एंड देन उसके बाद वेस्लिन या फिर बोरोलिन, मैं तो दोनों चीज़ें यूज़ करती हूँ। दोनों चीज़ें मुझे लगता है वंडरफुल काम करती हैं बच्चों के लिए, स्किन के लिए बहुत अच्छी होती हैं। तो कभी भी आप वेस्लिन लगा दें नाक के इस एरिया के आसपास या फिर बोरोलिन लगा दें, उससे जो स्किन होगी नोज़ के आसपास की वो उसमें ड्राइनेस नहीं होगी, इचिंग नहीं होगी, रेडनेस नहीं होगी, छिलके जो जलन होती है वो नहीं होगी एंड बच्चा इरिटेट नहीं होगा एंड वो ठीक रहेगी स्किन। अब नेक्स्ट मैं बात करूँगी अबाउट मेडिसिन्स। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा डिस्कस टॉपिक है कि बच्चों को खांसी ज़ुकाम में दवाई देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। तो कुछ डॉक्टर्स कहते हैं कि देनी चाहिए, कुछ डॉक्टर्स कहते हैं नहीं देनी चाहिए, नेचुरली इम्यूनिटी बिल्ड होनी चाहिए। बट मेरा पर्सनल व्यू ये है कि अगर बच्चे का कोल्ड एंड कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिससे बच्चा काफ़ी ज़्यादा इरिटेट हो रहा है, खाना पीना बिल्कुल भी नहीं कर रहा एंड वो खिंचता जा रहा है 3-4-5 दिन, तो बढ़ते ही जा रहा है उसका कोल्ड कफ, तो मैं तो पर्सनली ऐसे में आगव को मेडिसिन दे देती हूँ। मैं कोई बहुत लंबी या बहुत हार्ड मेडिसिन नहीं देती हूँ। मेरे एक डॉक्टर ने एक मुझे एंटी एलर्जिक प्रिस्क्राइब करी थी, जो इस बार मैंने आगव को दी थी। लास्ट टाइम मैंने नहीं दी थी, इस बार मैंने आगव को एंटी एलर्जिक भी दी थी। उससे भी आई थिंक बहुत जल्दी उसका जो कोल्ड कफ था वो कंट्रोल हो गया एंड बहुत जल्दी वो ठीक भी हो गया। तो ये सारी चीज़ें करने से ना काफ़ी हेल्प मिलता है बच्चे को, जल्दी बच्चा ठीक हो जाता है, हंसता खेलता भागता ही बच्चा सबको अच्छा लगता है। अगर बच्चे बीमार हो जाए तो किसी को अच्छा नहीं लगता है। तो अगर ज़रूरत पड़े तो आप मेडिसिन दे सकते हैं, उसका कोई नुकसान नहीं है। साथ के साथ बाकी चीज़ें भी करें। अगर आपको लगता है कि आपको मेडिसिन बिल्कुल नहीं देनी है तो आप जो भी बाकी मैंने रेमेडीज़ बताई हैं वो पक्का से ज़रूर से फॉलो करें। अगर आप मेडिसिन देना चाहते हैं तो भी ये रेमेडीज़ अगर आप साथ में करते हैं तो वो सोने पे सुहागा ही होगा, वो और ज़्यादा बच्चे को हेल्प ही करेगी। तो इसी के साथ साथ लास्ट बट नॉट द लीस्ट मेरा ये पॉइंट है कि अगर आपका बच्चा एक्टिव है, हैप्पी है, हंस रहा है, खेल रहा है, भाग दौड़ रहा है एंड उसको कोल्ड कफ हुआ है, तो कोई चिंता की बात नहीं है। जब तक बच्चा हंस रहा है, एक्टिव है, खेल कूद रहा है, तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं होती। चाहे वो कम खाना भी खा रहा है, फिर भी उसकी बॉडी में इतनी एनर्जी है कि वो खेल कूद रहा है एंड एक्टिव हो रहा है। जब आपका बच्चा बिल्कुल ही ऐसे बेड पे लेट जाए और सुस्त हो जाए,
तब चिंता की बात होती है, तब आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करनी चाहिए, ज़रूर अपने डॉक्टर को कांटेक्ट करना चाहिए कि क्या करें, किस तरह से बच्चे को फर्दर हेल्प करें कोल्ड एंड कफ में। अदरवाइज़ जब तक बच्चा हंस खेल रहा है तो आप भी टेंशन कम लें और बच्चे की अच्छे से ध्यान रखें। ऑलराइट, तो ये थी मेरी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स, सारी रेमेडीज़ जो मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ विद माई सन आगव। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे एंड इससे कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन मिले जिससे आप अपने बच्चों को फर्दर हेल्प कर सकें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो देन डू गिव इट अ बिग थम्स अप एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड, स्टे सेफ, बाय फॉर नाउ।